कर्नाटक के कोहदुगो जिला में एक पिकअप ट्रक का ड्रामेटिक एक्सीडेंट सीसीटीवी में कैद हुआ। मैडिकेरी सोमवारपेट हाईवे पर चलती गाड़ी का टायर अचानक बर्स्ट होता है, ट्रक पलट जाता है और कार्गो बेड में बैठे 3 लोग जमीन पर उछलकर गिर जाते हैं। एक आदमी गाड़ी के नीचे आने से बच जाता है, दूसरा क्रॉल करके निकलता है, जबकि तीसरा फंसा रहता है। आसपास खड़े लोग फौरन मदद करते हैं। 2 लोगों की हालत संगीन है और उन्हें मैडिकेरी हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया।